ये चील का बच्चा है, लग रहा बिल्कुल नया, एकदम नया। कबूतर बिल्कुल नहीं है, कबूतर भी नहीं है ये। बहुत देर से बैठी हुई, बहुत ध्यान से। लग रहा शिकार की तलाश में, चील के बच्चे की तरह लग रहा मुझे। कबूतर का इतना बड़ा सर नहीं होता। और ये एक तरफ बिल्कुल जो है कबूतर की तरह चंचल भी नहीं है। ऋतुराज अपने बच्चे को पहुंचा रहे हैं। इतना स्थिर बैठा हुआ है, इतना स्थिर, इतना बड़ा सर है। पहली बार मैं देख रहा हूँ। चील बहुत बड़े साइज की होती है। ये बिल्कुल नया, पहली बार मैंने देखा है। बहुत देर से बैठा हुआ, बहुत देर से। मैं चाहता हूँ कि जो है उड़ता हुआ दिखे, लेकिन लग रहा है उड़ेगा नहीं।